are watching खबर फेस टू फेस। दर्शकों, स्वागत है आपका खबर फेस टू फेस में। मैं ज़ीशान आज़मी। आज की ताज़ा खबर देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको डेली अपडेट तुरंत मिल सके। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबर। मालवानी में आंधी और बारिश से पेड़ गिरा, रिक्शा पूरी तरह क्षतिग्रस्त, रिक्शा ड्राइवर की जान बाल बाल बची। मंगलवार 20 मई 2025 की शाम के बाद रात में मालवानी महाड़ा कला विद्यालय और पुलिस फेडरेशन के पास गेट नंबर 8 के इलाके में अचानक हवाएं तेज चलने लगी और बारिश शुरू हो गई। मौसम में अचानक बदलाव के कारण एक बड़ा पेड़ जड़ से उखड़ गया। पेड़ के साथ जमीन की लादी भी बाहर आ गई, जिससे पेड़ पूरी ताकत से नीचे गिरा। ये पेड़ पास ही खड़ी एक रिक्शा पर गिरा, जिससे रिक्शा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। सौभाग्य से ड्राइवर समय रहते बाहर निकल गया और उसकी जान बच गई। ड्राइवर ने बताया कि वह ये रिक्शा भाड़े पर चलाता है और इसका मालिक कोई और है। अब वो काफी परेशान है और कह रहा है कि अब वो इसका भुगतान कैसे करेगा, उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। ये घटना एक वीडियो में कैद हो गई है, जिसे साफ देखा जा सकता है कि पेड़ कितना बड़ा था और किस तरह रिक्शा पर गिरा। इस रिपोर्ट को पेश किया है खबर फेस टू फेस के रिपोर्टर उमर अब्दुल्ला ने। हमारी आपसे अपील है कि इस वीडियो को देखें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये हर जगह न्यूज उसकी मिसिंग देखो कैसी है। ड्राइवर तो आया नहीं क्या? ड्राइवर भी तो बची हो है बची गया वो। हाँ वो पैसेंजर वो अंदर गया था, मैं आ रहा हूँ। काम किया है तो बच गया। माटी का उसका काम हो जाए। ये अंदर कुछ चीजें निकालने वाला कोई था नहीं, ये निकल गया था, वो चला रहा था। ये रुका भी नहीं। तू नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा। अरे बच्चा कैसे गिरा ब्रेकिंग न्यूज में डालने लाए थे। सीधा गाली न्यूज सबको जो और इंसान ने जब क्या पता पर उसमें भीतर अब ऐसे सिगरेट मांगना दे रहे हैं, तो इसके भाजी प्याज होते हैं, डेढ़ सिगरेट लेना मांगना। अरे यार इसीलिए टायर देख
बचाने बचाने लगे भाई, कितने बचे हो? हम बाहर ड्राइवर बचा नहीं, ड्राइवर तो बाहर था। वही कुछ हो गया। जाएगी क्या भाई वीडियो बना लो गली में इस पे डालने के लिए। ये तो अलग ब्लॉगर बनिए लगा लड़का। आप